हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पतंजलि दिव्य शवसारी क्वाथ के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल अस्थमा, कोल्ड, कफ, इम्यूनिटी सिस्टम का बहुत कमजोर होना, इसके अलावा और भी बहुत से पर्पजों में इसे इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं पतंजलि दिव्य शवसारी क्वाथ के बारे में। कॉम्बिनेशन क्या है, फायदे क्या हैं, क्या नुकसान हो सकते हैं, ये सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं दिव्य शवसारी क्वाथ, जो कि 100 ग्राम की पैकिंग में 50 रुपए की प्राइस में बहुत ही आसानी से आपके पास के पतंजलि के स्टोर पे अवेलेबल हो जाती है। पतंजलि दिव्य शवसारी क्वाथ कॉम्बिनेशन क्या-क्या है, तो इसमें मुलेठी, कंठकरी, तुलसी, पिपली, दालचीनी, सौंठ, अदरक, तेजपत्ता जैसे काफ़ी अच्छे-अच्छे इंग्रीडिएंट से मिलकर बना हुआ है, जो कि काफ़ी तरह की पर्पज़ में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। कौन-कौन से रोगों में इस्तेमाल किया जाता है, तो इसे खास तौर पे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए, कोल्ड, कफ, फीवर की प्रॉब्लम्स बार-बार होती रहती है, इम्यूनिटी सिस्टम का कमज़ोर होता है, तो इस पर्पज़ में इसे काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही यह अस्थमा के पर्पज़ में भी इस्तेमाल किया जाता है, साँस लेने में दिक्कत होना, रेस्पिरेटरी सिस्टम में म्यूकस का जम जाना, तो उस पर्पज़ में भी काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, म्यूकस को साफ़ करने का काम करता है। इसके अलावा यह थ्रोट इन्फेक्शन के पर्पज़ में भी काफ़ी यूज़फुल होता है। गले में दर्द होना, गले में खराश होना या गले में ऐसा फ़ील होना कि कुछ फँसा हुआ है, इसके अलावा इसे ट्यूबरकुलोसिस, टीबी के पेशेंट जिसे क्षय रोग भी कहा जाता है, उस पर्पज़ में भी इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा ये बॉडी को डिटॉक्स करता है, जो भी टॉक्सिक होते हैं उनको ये बाहर निकालने का काम करता है। क्रोनिक फीवर के पर्पज़ में इसे इस्तेमाल करते हैं। पुराने से पुराना बुखार, चिकनगुनिया, मलेरिया, डेंगू जैसे बुखार के पर्पज़ में इसको होने के चांसेस को रोकता है। अगर हो चुका है तो उसको बहुत जल्दी क्योर करने में काफ़ी मदद करता है। तो यह इन सभी पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसकी डोज़ की बात करें तो आप इसे दिन में 1 से 2 बार आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। गुनगुने पानी में मिलाकर के आप इसे पी सकते हैं। 5 से 10 एमएल की डोज़ में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। नुकसान की बात करें तो किसी भी तरह कोई नुकसान नहीं है। अगर आपको सूट नहीं करता तो आपको नॉर्मल स्टेज पे आपको वॉमिटिंग हो सकती है। तो यही था पतंजलि दिव्य शवसारी क्वाथ के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ये वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।